बराबर होनी चाहिए, ठीक है। दोनों की लाइट सही से चलनी चाहिए आर्ट में। अब ये तो है जब केबल तैयार होगी उसके बाद का काम है इसको चेक करना। जो मेन काम है सबसे पहले केबल तैयार करना, ठीक है। केबल तैयार करने का ये एक सिरा मैंने बनाया हुआ इसका पहले से ना, दूसरा मैं दो एक ही बना के दूसरा इनसे दिखाऊंगा, बनवाओ ना। ठीक है। अब ये है, इसमें देखो सबसे पहले जो इसमें तार लगी हुई है ऑरेंज वाइट, ठीक है। जो पेयर बनता है उल्टे हाथ से शुरू होगा, काट के कनेक्टर उल्टा पकड़ना है, छोड़ो छोड़ो उल्टे हाथ से शुरू पास होगा। पहले काट के काट के ये नहीं ये काट दूसरी काट ये सिरा काट। इसी के कोने में बनाओ, फिलहाल अभी इनको सिखाना है ना, यहीं पे बनाओ। काटो नहीं ना अभी ऐसे, हाँ सही। अच्छा ये है कटर, इससे सारे काम होंगे, कटिंग वटिंग के जो भी है। किस तरीके से लॉक होता है, किस तरीके से अनलॉक होता है, अभी ये तो इसका मैं लॉक है, बताया। इसको जब दबाओगे ना, दबा के खोलोगे खुल जाएगा। ये लॉक भी हो जाता है, यहाँ पे स्टक हो जाता है, इसको घुमाओगे रुक जाएगा। कैसे, एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज? ये देख रहे हो निशान, देख रहे हो इधर जा रहे हो, इधर घुमाओगे अनलॉक हो, ये भी लॉक हो गया, ठीक है। इसको दबा के खोलोगे खुल जाएगा, ठीक है। अब ये हिस्सा देख रहे हो 12 mm का लिखा हुआ है, इसमें एक एक केबल का हम ऊपर वाला हिस्सा उतारेंगे, ठीक है। ऊपर का जो जैकेट है ऊपर का जो जैकेट है, पहले आपने ब्लेड देख लेना, ब्लेड इस तरफ है उस तरफ है, तो उस तरफ से डलेगी केबल। ब्लेड इसका है ये वाला इस तरफ। अब इसमें हम केबल डालेंगे, थोड़ा और इसको डाल के दबाना है ऐसे फुल। उसके बाद ऐसे घुमा देना इसको एक बार, ठीक है। इसको ऐसे घुमा के छोड़ देना, ये केबल कट गई, ठीक है। ऊपर का ये इसका केबल नहीं कटी, जैकेट कटा। जैकेट कट गया, उसका जो कवर था, ये कवर छील लेना आपने, ठीक है। अच्छा सिर्फ जैकेट काटेगा, क्या बात है। हाँ उसमें वो 3-4 ऑप्शन है, ठीक है। ये सिर्फ जैकेट कट गया इसका। अब बीच का ये जो ये निकला हुआ ना प्लास्टिक का, ये होता है तार सीधा करने के लिए, इसको कैंची से काट लो आप साइड कर दो, इसका काम ही नहीं है इसमें, ठीक है। ये धागा भी काट लो इसके अंदर। चलो भाई, जो क्या नाम है आपका, उमर भाई। उमर भाई, इस वायर को कहते क्या? इस वायर को कैट 6 कहते हैं। कैट 6। और ये जो तुम कनेक्टर लगा रहे हो, ब्लू, ये सारी वही इंटरनेट सब की cat वायर है, six। कैट 6। कैट्स वायर। इसमें होती है 8 कैट इंटरनेट की केबल। बिल्ली 6 कैट वायर। अच्छा ये देखो, कैट Spelling वही होती है। इसमें पहले से पेयर बना होता है इस तार के अंदर ना, दो का पेयर पहले से बना होता है, लेकिन हमने इस पेयर पे नहीं जाना, हमने अपना पेयर बनाना, ठीक है। क्योंकि इंटरनेट डेटा ट्रांसफ़र करना है। सबसे पहले ये सारी तारें आप खोल लो, सीधी कर लो, ठीक है। इनके जो खुले हैं ये सारे खोल दो। का पेयर मैन, ठीक है। पेयर में जो सबसे पहले हमारे पास डेटा ट्रांसफ़र के लिए तार आएगी ना, सबसे पहले आएगी ऑरेंज वाइट, ठीक है। इसको आपने कर लेना साइड पे, ये है इसका देखो लाइन बनेंगे ऑरेंज वाइट, इसको कर लेना साइड पे। इसको पकड़ लेना अपने उल्टे साइड पे पहले नंबर पे, ठीक है। फिर पकड़नी है ऑरेंज दूसरे नंबर पे, ठीक है। ऑरेंज पकड़ के फिर नंबर आता है अगला ग्रीन वाइट का, फिर आगे ग्रीन ये वाइट, कोई बताता नहीं है, यकीन करो ये बता रहा है, बहुत बड़ी बात है, कोई नहीं बताएगा तुम्हें। फिर आगे नंबर ग्रीन वाइट का, ठीक है। ये हो गई 3 तारें ग्रीन वाइट। उसके बाद नंबर आएगा ब्लू का, ठीक है। ये हो गई चौथा नंबर पे ब्लू। उसके बाद आएगा ब्लू वाइट 5वें नंबर पे, ठीक है। फिर आएगा हमारे पास ग्रीन, ठीक है, हरे वाला। ये हमारे पास आगे ग्रीन हरा। अच्छा हर इसका एक वाइट भी है? जी हर किसी का हर white किसी का एक वाइट है ना? है। वाइट क्या है, वो ग्राउंड है क्या है? ग्राउंड नहीं, पेड़ होते पेयर होते हैं डेटा असल में ना इंटरनेट ट्रांसफ़र। अच्छा इसमें एक अपना ग्राउंड और एक वो नहीं है, डेटा और ग्राउंड वाला चक्कर नहीं है? एक डेटा होगी, एक बीसीसी होगी, साइबर ग्राउंड। सिक्योरिटी में सर ने पढ़ाया था, इसके अलग अलग काफ़ी सारे पेयर्स बनते हैं डेटा के लिए। अगर आपने पेयर्स बनाना है हाँ, तो उसके भी अलग पेयर अलग होते हैं, और मतलब हर उसके अलग अलग। अच्छा अच्छा ये अच्छा अभी हम अभी ये इंटरनेट का पेयर बना रहे हैं। अच्छा अच्छा, इंटरनेट की ठीक है ट्रांसफर। ठीक है। अभी ये देखो ये सबसे हम पहले बना रहे हैं ये स्ट्रेट ओवर। स्ट्रेट ओवर। इंटरनेट पे भी cross केबल का over, पेयर cross निकालेगा over, ना, आपको इसकी तस्वीर मिल जाएगी कि सबसे पहले ऑरेंज वाइट, फिर ग्रीन वाइट, फिर ब्लू वाइट, फिर ग्रीन, फिर ब्राउन वाइट, फिर ब्राउन। अब मेन जो इसका मसला है ना, इसको सीधा करना है। अभी वो लेके आ रहे हैं स्ट्रेटनर ना, चला भैया एक छोटा सा अभी तो टूल फिर होता है लोग- 200 हाँ, रुपए का, उसमें ऐसे 8 तारे रखते हैं, इसको ऐसे खींचते हैं, सीधी हो जाती है। अभी ये सीधी नहीं है, इनको डालना है, इसलिए बहुत मुश्किल है। अभी इनको हाथ से सीधा करना है सबसे पहले, क्योंकि जब तक ये सीधी नहीं होंगी ना, कनेक्टर के अंदर घुसेंगी नहीं है, तंग करती रहेंगी उस कनेक्टर के लिए। जी। उस कनेक्टर के अंदर जब हमने कर ली ना सीधी, उसके बाद हमने सबको करना है बराबर। पेयर लाजमी देखने, कोई तार आगे पीछे ना हो, क्योंकि कोई भी तार आगे पीछे होगी पेयर नहीं बनेगा, केबल काम नहीं करेगी बिल्कुल नहीं, ठीक है। ये पकड़ा हमने, सारी बराबर कर ली। उसके बाद हमने इसको सीधा ऐसे काट देना, क्या बात है। स्ट्रेट काटा, ये सीधा पूरा कट गया, ठीक है।
कि कटने के बाद सीधा कनेक्टर पकड़ना है। जैसे मैंने पहले समझाया था कि ऑरेंज वाइट लेफ्ट साइड से शुरू होगा, कनेक्टर यूँ पकड़ना है अपना उल्टा कनेक्टर, ठीक है। ये कनेक्टर पकड़ के केबल से इसके अंदर पुट कर देनी है, ठीक है। दबा देनी है, देखो अभी सही नहीं गई, ठीक है। इसको दोबारा निकालो, दोबारा सही करो। ऑरेंज वाइट देखो ये आगे पीछे होगी ना, ये केबल ना सीधी होने की वजह से ना ये बार बार करते हैं। अभी जब स्ट्रेटनर आ जाएगा ना तो केबल सही से अंदर जाएंगे। टूल में भी स्ट्रेटनर नहीं है अली भाई? टूल के अंदर भी बिल्टन नहीं है नहीं, स्ट्रेटनर? बिल्टन नहीं है अच्छा। और ये उमर भाई बना क्यों रहे हैं हम ये कनेक्टर, मतलब कहाँ यूज़ होगा? ये इंटरनेट में यूज़ कनेक्ट होता करते है हैं ना, केबल पीसी इसके साथ कनेक्ट हुआ हुआ है। वो जितनी तारें देख रहे हो सब इसी कनेक्टर पे लगी हुई हैं। मतलब इंटरनेट आपका ऐसे तो घर में भी लगवाओगे ना, ये तार लगेगी आपके इंटरनेट के लिए। ये मतलब इनका ये क्या कॉमन है और इसका ब्लू और वाइट में? नहीं, ये तो बस क्वालिटी होती है तार की। अच्छा। वो लोकल, ये वाइट वाली अच्छी वाली तार नहीं है, 110 रुपये मीटर। अभी जैसे वो सिल्वर की हो गई, कॉपर की तार है, वापिस डाल लेंगे। अभी भी ब्राउन नहीं गई सही, ठीक है। इसको डालने के बाद आपने लाजमी देखना है कि सही गई, क्योंकि ना तार जब अंदर जाती है ना वैसे घूम जाती है, वो घूम के दूसरे के अंदर घुस जाती है, तो इसको लाजमी आपने देखना है। अभी जैसे ब्राउन है ना, ये अंदर नहीं गई बीच में। अब इसको वापस निकालो। ये कनेक्टर लॉक भी होता है उसके थ्रू ना। अभी ये कनेक्टर लॉक, जब तक लॉक नहीं करेंगे ना तार बाहर आती रहेगी, ठीक है। लगाने के बाद पुश करने के बाद लॉक हो इसको जाएगा। लॉक कर, वो उससे डाल के उसके अंदर लॉक करेंगे, फिर इसको अंदर डालेंगे, फिर आपको लॉक करके दिखाता हूँ। अभी अगर नहीं होती है ना, भले तुम वो एक आदमी से जाते कोई मसला नहीं, लॉक कर दो, हो जाएगी। हाँ, लॉक तो हो गया। वो मसला नहीं, खाली उनको सिखाने के लिए ना। ये वापस पेयर डाला, ये उल्टा कनेक्टर पकड़ा दोबारा से, स्ट्रेटनर आ जाएगा ना फिर सही जाएगी। दबाना है इसके अंदर, गई। यहाँ से देखना ही आपको तारें नज़र आना शुरू हो जाएंगी जब यहाँ पे आएंगी, ठीक है। पूरी दबा के अंदर घुसानी है, ठीक है। अभी भी ब्राउन नहीं घुसी क्योंकि थोड़ी लंबी है मेरे ख्याल से, इसी वजह से मसला कर रही है। कोई मसला नहीं, ब्राउन वो आ जाएगा ना, रीडिंग में आ जाएगा ना। आपने, हाँ रीडिंग में आ जाएगा, बस सही है। ये लगा दिया आपने। ये है टूल इसका, ठीक है। ये इसमें है टेलीफोन की लाइन, ये है इस लाइन की, ठीक है। RJ45 RJ45 इसके बीच वाले में आपने डालना है इसको, ये डाला। इसको दबा के ऐसे बिल्कुल दबा के पूरा ज़ोर आवाज़ से आएगी उसकी बकायदा। लॉक कर देनी। देखो ये अंदर चला गया ना इसके अंदर से कनेक्टर जब इसको के। लगेगा ना आवाज़ आएगी टक कर। जब तक कनेक्टर आप लॉक नहीं करोगे ना काम नहीं करेगा कनेक्टर, ठीक है। ये लॉक हो गया। अब अगर हम इसको चेक करें, केबल देखो लूज हो रही है। जी हाँ, एक हाँ, वो वो मसला नहीं है, ब्राउन मसला हो नहीं, जाएगा। मसला नहीं चेक है। करवा देते ना सिखाने के लिए। दोनों ये लगाओ। एक सिरा इसमें लगाया, एक सिरा इसमें लगाया आपने, ठीक है। ये रहा टेस्ट का बटन, टेस्ट दबाया। अब देखो सब बताएगा कि क्या सिग्नल चल रहा है आपका। नहीं लगाना सही। देखो 1 2 सही है, 3 सही है, 4 नहीं जला। देखो इसके उसके बाद डायरेक्ट 6 जला, इसका 7 जला। मतलब आगे पीछे हो गए पेयर दोनों के, ठीक है। पेयर सही नहीं लगे, इस वाले के कनेक्टर के पेयर सही नहीं लगे तो बताएगा। वरना जो मैंने आपको सही वाली चेक कराई थी उसमें लाइन वाइज जा रहा था 1 2 3 4, हाँ। इसमें मतलब पेयर सही नहीं लगा, कनेक्टर सही नहीं तो लगा। मसला नहीं है, अभी हमने डेलिबरेटली। इसमें तो सही है, इसमें सही है, इस वाले तुम्हारे हाथ में। ये वाला कनेक्टर सही है इसमें, क्योंकि पूरे पेयर दे रहा है, सही दे अभी तो रहा हमने खाली ऐसे सिखाने के लिए इनको किया है ना, वो तो अभी बस ये है। स्ट्रेटनर नहीं है, कोई मसला नहीं है, तो टाइम लगेगा। अब इनके पास, बच्चों के पास टाइम भी नहीं है। है। बस ये है, और तो कोई इसमें कोई नई साइंस नहीं सही है। ये हो के फिर आपने कंप्यूटर पे डालना है, वहाँ टच करना है दूसरे एंड से, और नेट पोर्ट स्टेबल होगी, 1 आध मिनट के अंदर स्टेबल हो जाती है वो, जिस अभी तरह। फिलहाल ये काम नहीं करेगी क्योंकि इसके पेयर ठीक नहीं है।